बहुत स्वागत है जी सारे का। मैं हाँ सुरेंद्र डला। बहुत ही इंपॉर्टेंट शो इस वक्त करांगे असी, पर विषय रहेगा डीएलआई चेंज नू लैके कई तरह दियां कन्फ्यूजन्स बरकरार ने, तो कई तरह के भरम भुलेखे विद्यार्थियों विच ने। डीएलआई चेंज की गल बहुत बड़ी तरह से हो रही है, पर स्टूडेंट्स नू बहुत ध्यान दे नाल समझण की जरूरत है कि जदों कॉलेज चेंज करना है तो किहड़ियां किहड़ियां गल्लां की सावधानी रखनी जरूरी है। पर दूसरा कि इह वी मैं सवाल करूँगा भाटिया जी नाल, स्टूडेंट ने जिहड़े वो अपने कॉलेज में ये पूछ सकते हैं कि असीं किसी होर कॉलेज की ऑफर लैटर मंगाई है कि उस ऑफर लैटर के अगेंस्ट उस कॉलेज में भी साड़ी फीस है जिहड़ी ट्रांसफर की जा सकती है। तो इस तरह के कई सारे सवाल हैं जिन्हां दे उत्ते गल करांगे। जसमीत भाटिया जी साडे नाल मौजूद ने। जसमीत जी बहुत स्वागत है जी। सत श्री अकाल जसमीत जी। सब तो पहला तो डीएलआई चेंज नूं लैके बहुत कन्फ्यूजन वाली स्टेज बनी हुई है, इहदे ते मैं तुहाडे तों इनफॉर्मेशन चाहुंदा कि किवें देखांगे आपां इस पूरे मामले नूं। ਅਸੀਂ ਡੀਐਲਆਈ ਚੇਂਜ ਕਾਲਜਸ ਨੇ ਐਡਵਾਈਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡੀਐਲਆਈ ਚੇਂਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਡੀਐਲਆਈ ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਨਵੀਂ ਫਾਈਲ ਪ੍ਰੋਸੀਡ ਕਰਾਂਗੇ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਫਸਟ ਯੂ ਸ਼ੁੱਡ ਵਿਦਡਰਾਅ ਯੋਰ ਫਾਈਲ। ਆਈ ਵਾਟ ਮਾਈ ਐਡਵਾਈਸ ਇਜ਼ ਫੋਰ ਬੈਟਰ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਪੁਰਾਣੀ ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਵਿਦਡਰਾਅ ਕਰੋ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਨਵੀਂ ਫਾਈਲ ਇਮੀਜੀਏਟਲੀ ਲੌਂਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਇਮੀਜੀਏਟਲੀ ਆਪਣੀ ਪੁਰਾਣੀ ਨਵੀਂ ਫਾਈਲ ਲੌਂਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਜਲਦੀ ਆਣਗੇ। ਨਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਡੀਐਲਆਈ ਚੇਂਜ ਕਰਦੇ ਆ ਔਰ ਆਪਣਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪੁਰਾਣੀ ਫਾਈਲ ਉੱਤੇ ਨਵੀਂ ਆਫਰ ਲੈਟਰ ਅਪਲੋਡ ਕਰਾਂਗੇ, ਨਵੀਂ ਐਲਓਏ ਅਪਲੋਡ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਜਲਦੀ ਆਣਗੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਐਡਵਾਈਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਲਜਸ ਨੇ ਡੀਐਲਆਈ ਚੇਂਜ ਦੀ ਕੋਈ ਆਪਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਐਡਵਾਈਸ ਰਹੇਗੀ ਕਿ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਆਪਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਬਟ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹ ਆਪਸ਼ਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰੀਏ ਆਪਣੇ ਲਈ, ਨਾ ਕਿ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਾਲਜ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਾਲਜ 'ਚ ਨਿਕਲ ਜਾਈਏ, ਦੁਬਾਰਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਫਸ ਜਾਈਏ, ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਦੂਜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ 'ਚ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਐਂਡ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਫਾਈਲ 'ਤੇ ਕੋਈ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਾ ਆਵੇ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨਸ ਹੈ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਇਨ ਕੇਸ ਆਫ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ, ਜੇ ਡੀਐਲਆਈ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸੋ ਹੂ ਵਿਲ ਰਿਫੰਡ ਯੋਰ ਫੀਸ, ਯੋਰ ਐਗਜ਼ਿਸਟਿੰਗ ਕਾਲਜ ਔਰ ਯੋਰ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਕਾਲਜ, ਹੂ ਵਿਲ ਰੀਫੰਡ ਯੋਰ ਫੀਸ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਬੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਕ ਮੁੱਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕੌਣ ਰੀਫੰਡ ਕਰੇਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਫੀਸ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੇ ਲਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟ ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕਾਲਜ ਨੂੰ ਈਮੇਲ ਕਰਨ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਅਗਰ ਹਾਂਜੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕੀ ਈਮੇਲ ਕਰਨ ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕਾਲਜ ਨੂੰ ਕਿ ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਡੀਐਲਆਈ ਚੇਂਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਨ ਕੇਸ ਆਫ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ ਸਾਡੀ ਫੀਸ ਕੌਣ ਮੋੜੇਗਾ, ਕੀ ਇਹ ਰਿਟਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਗਿਆ ਜਾਵੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕਾਲਜ ਤੋਂ? ਬਿਲਕੁਲ, ਰਿਟਰਨ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਕਲੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਇੱਥੇ ਲਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਔਰ ਜੇ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਐਲਓਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਰੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਸੋ ਜੇ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਡਾਊਟ ਨਾ ਰੱਖੋ, ਬੇਝਿਜਕ ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ 'ਚ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਲਗਾਓ। ਬਟ ਮੇਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਐਡਵਾਈਸ ਰਹੇਗੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਆਫਰ ਲੈਟਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਐਲਓਏ ਲੈ ਕੇ ਨਵੀਂ ਫਾਈਲ ਆਪਣੀ ਰੀਲੌਂਚ ਕਰੀਏ ਦੁਬਾਰਾ ਅੰਬੈਸੀ ਫੀਸ ਪੇ ਕਰਕੇ। ਸੋ ਤਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਤੁਹਾਡੇ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਉਣਗੇ। ਸੋ ਹੁਣ ਮੁੱਦਾ ਇਹ ਹੈ, ਦੋ ਤਿੰਨ ਸਵਾਲ ਹੈ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਰੇਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕਾਲਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਏਜੰਟਸ ਨੂੰ ਪੁੱਟ ਅਪ ਕਰਨ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਆਫਰ ਲੈਟਰ ਲੈ ਲੈਣਾ ਫੋਰ ਸਪਟੈਂਬਰ ਇਨਟੇਕ, ਕਿ ਮੇਰਾ ਕਾਲਜ ਉਸ ਕਾਲਜ ਨੂੰ ਫੀਸ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰ ਦੇਗਾ? ਇੱਕ ਦੂਜਾ, ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਾਲਜ 'ਚ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਰੀਫੰਡ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ? ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ ਕਿ ਨਵਾਂ ਕਾਲਜ ਕਰੇਗਾ ਇਨ ਕੇਸ ਆਫ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ? ਚੌਥਾ, ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਆਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸਾਂ ਲਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੱਟੇ ਜਾਣਗੇ ਇਨ ਕੇਸ ਆਫ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ, ਜਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਸੋ ਬੜੇ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਵਾਲਾ ਸਮਾਂ ਹੈਗਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਲਈ ਕਿ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਟ ਮੇਰੀ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਐਡਵਾਈਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਆਲਰੇਡੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਇਹਦੇ ਤੇ ਫੁੱਲ ਕਲੈਰਿਟੀ ਲੈ ਕੇ ਹੀ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਵਧੀਏ। ਸੋ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਅਪਰੋਚ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕਾਸਟ ਹੈਲਪ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿਊਬੈਕ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕਾਸਟ
केसिस एडवाइस कर रहे हैं और उन्होंने दस रहे हैं कि जे वो कोई नवी ऑफर लैटर गवर्नमेंट कॉलेज की लेना चाहते हैं तो लैंडमार्क इमीग्रेशन फ्री ऑफ कॉस्ट उन्होंने ऑफर लैटर लेके देगा। बहुत सारे कॉलेज एप्लीकेशन फी वेवर भी दे रहे हैं तो एप्लीकेशन फी वेवर भी उन्होंने तो नहीं लिया जाएगा। बिल्कुल ठीक है, ये बहुत वड्डी गल है जी कि जिथे जिथे फी वेवर है तुसी उत्थे भी उन्होंने हेल्प कर रहे हो। जसमीत जी हुण पॉइंट मेरा ये है कि स्टूडेंट किवें डिसाइड करे कि उहदे लई चंगी गल की है, कि उहदे लई उन्हां 10 कॉलेजेस जाना जरूरी है या स्टूडेंट किसी प्राइवेट पब्लिक कॉलेज च जावे, क्यूबिक तो बाहर चला जावे, मतलब स्टूडेंट स्टूडेंट लई फायदेमंद चीज की है, किवें स्थिति देखदे हो या सो जिहड़ी जिहड़ी इस टाइम स्थिति बनी हुई है क्यूबिक वास्ते या जिद्दां दीआं न्यूज़ आ रही है क्यूबिक नूं लै के, सो मैं स्टूडेंट्स नूं इही एडवाइस करांगा कि वी शुड अपलाई इन अ गवर्नमेंट कॉलेज। वन इफ वी कैन गो आउट ऑफ क्यूबिक दैट इज वेरी गुड, बिकॉज क्यूबिक नूं लैके भी बहुत सारिया कन्फ्यूजनस हैं, कन्फ्यूज है स्टूडेंट, कल पी आर विच भी कोई दिक्कत आ सकती है। इफ यू कैन गो आउट ऑफ क्यूबिक वेरी गुड, इफ यू डोंट वॉन्ट टू गो आउट ऑफ क्यूबिक दैन बी श्योर वट यू आर डूइंग। जे तुसी किसी प्राइवेट कॉलेज च भी ऑप्शन लै रहे हो वह श्योरली लैके करो कि इन केस ऑफ रिफ्यूजल की होएगा, बट बेस्ट ऑप्शन विल बी अपलाई इन अ गवर्नमेंट कॉलेज, apply out of Quebec, apply in a government DLI, public DLI and lodge a new application with new embassy fees. बिल्कुल, ये सारियां गल्लां दा ख्याल रखना तो बहुत ज्यादा जरूरी है। जसमीत जी किते ये तो नहीं असी कह सकते कि जेड़े कॉलेजेस ने हुण DLI चेंज दी ऑप्शन कीती है दत्ती है, क्योंकि बहुत ज्यादा प्रेशर सी इन्हां कॉलेजेस दे उपर भी, लगातार मीडिया दे विच गल आ रही सी, कनेडियन हाई कमिशन तक गल पहुंची हुई सी, कनेडियन PM तक गल पहुंची हुई सी, इन्हां कॉलेजेस ने जिहड़ियां जिहड़े जिहड़े ऑप्शनस दित्ते ने स्टूडेंट्स नूं, किते उह ऑप्शन की लगदा है उह ऑप्शन पूरी तरह वर्क करनगे या किते इह तां नहीं सी वी कॉलेज ने इह सोचिया वी बहुत ज़्यादा प्रैशर है वी असी इस सिचुएशन तो फिलहाल असी अपने आप नूं सेफ करिए ते उहनां ने नवीआं ऑप्शनस बच्चिआं नूं दित्तीआं, किते इस तरीके दी कोई कोई क्राइसिस वाला जिहड़ा क्वेश्चन है तुहाडे दिमाग च तां नहीं अराइज हुंदा, इह सेफ है स्टूडेंट्स दे लई? सी देखो बिकॉज बहुत ज्यादा प्रेशर है कॉलेज उत्ते जिन्हां ने साल साल डेढ़ साल हो गया बच्चों के पैसे रखे हुए हैं, सो पहला तो मैं उन्हां कॉलेज नूं भी रिक्वेस्ट करना चाहवां कि इन्हां कॉलेज इन्हां स्टूडेंट्स नूं पूरी तरह मदद की जाए, जे कोई कॉलेज साढ़े शो देखते हैं और जे कोई स्टूडेंट नूं की कहिंदे आ अपलाई प्रॉब्लम फेस हो रही है इन्हां कॉलेजेस नूं, तां कॉलेजेस नूं पूरा अगे आके इन्हां 10 कॉलेजां दे रिप्रेजेंटेटिव नूं इन्हां कॉलेजां नूं पूरा अगे आके हेल्प करना चाहिए, मदद करनी चाहिए है, जो कि किते ना किते मिसकम्युनिकेशन जरूर हैगा। सो उन्होंने हुण हिला कढ़िया कि इन्हां बच्चों नूं असीं ट्रांसफर कर दईए प्राइवेट कॉलेजों विच, सो आई डोंट नो हाउ फार दैट इज गोइंग टू हेल्प द स्टूडेंट्स एंड हाउ स्टूडेंट आर गोइंग टू बी वीजा सक्सैस रेट इज गोइंग टू अफेक्ट दैट, सो काफ़ी सारा इन्हां चीज़ां देखदिया होया। सो स्टूडेंट ऑलरेडी आप बहुत ज़्यादा टाइम जाया कर चुके हैं, सो मैं लगता है कि जो भी असी ऑप्शन लईए एक दृढ़ ऑप्शन होए, एक स्ट्रोंग ऑप्शन होए और जिदा रिजल्ट पॉजिटिव होए, ना कि असी फसे रहिए जिदा असी पहला ही ऑलरेडी बहुत ज़्यादा फसे हुए हैं। सो बहुत सोच समझ के सारे स्टूडेंट डिसीजन लैन। जसमीत जी अगर अगर कॉलेज बहुत ज़्यादा हेल्प करना चाह रहे स्टूडेंट्स दे ते उन्होंने इन्हों 10 कॉलेजेस फीस ट्रांसफर की ऑप्शन की बजाय स्टूडेंट्स कह देंगे कि जेडे स्टूडेंट फीस वापस लेना चाहते असी तुहानी फीस वापस दे देंगे, वो ज्यादा बैटर नहीं साडे स्टूडेंट्स के लिए क्योंकि सवा सवा साल हो गया, डेढ़ साल हो गया। बिल्कुल, सो दैट वॉज द बेस्ट ऑप्शन, जे स्टूडेंट को सारे पैसे रिफंड कर दें कॉलेज दैट इज द बेस्ट ऑप्शन, उन्होंने रेपूटेशन भी चंगी रहेगी, गवर्नमेंट में भी उन्होंने नाम चंगा होएगा और स्टूडेंट्स कल एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि कॉलेज अपने थान से बिल्कुल सही से, सो जे कॉलेजेस स्टूडेंट्स दे पैसे बिल्कुल वापस कर दें, वो बिल्कुल $2,400-$500 एप्लीकेशन फीस कटनी है तुसी कट लो, पर $1,500-$1,500 $2,000 स्टूडेंट दा कटना सही गल नहीं हैगी जी, ए स्टूडेंट्स दे लई अच्छी ऑप्शन हो सकती है। या इस तरह कर सकते ने कॉलेज स्टूडेंट्स नूं कि तुसी अपने किसी भी चॉइस दे कॉलेज अगर फीस ट्रांसफर करानी चाहते हो तो असी तुहाडी ट्रांसफर कर दिंदे आ, इहदे लई स्टूडेंट रिक्वेस्ट भी पा सकते ने, स्टूडेंट ईमेल करन स्टूडेंट्स कि असी इस कॉलेज दी ऑफर लैटर लै ली है और साड़ी फीस इत्थे ट्रांसफर कर दिती जावे, सो मेरी यही सारे स्टूडेंट्स नूं एडवाइस रहेगी, सो ईमेल करो। मैनूं नहीं लगता कि इन्हें रश च कॉलेजेस रिस्पोंड कर रहे होणगे बिकॉज ऑलरेडी उत्थे काफ़ी सारियां ईमेल्स जा रही हैं, ऑलरेडी स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा ईमेल्स कर रहे हैं, कंसोलीडेटेड एक एजेंट जिन्हां दे एजेंट्स तुसीं जिन्हां तों अपलाई किया हो अपने एजेंट नूं को इहदा हिला कढ के दिओ
और जो तुम नवी ऑफर लैटर बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी लै ली है सो उन्होंने ऑफर लैटर भी तो उन्होंने कहो कि इस कॉलेज फीस ट्रांसफर कर देंगे तो बहुत ही वधिया रहेगा कॉलेज वास्ते भी और स्टूडेंट्स के भविष्य वास्ते भी बिल्कुल सो ये बहुत चंगा रह सकता है सारे स्टूडेंट्स को मेरी बेनती है कि जरूर एक बार तुम एडवाइस लो जेन्युइन एडवाइस लो 9413-9412 जसमीत भाटिया जी के व्हाट्सएप करो अपॉइंटमेंट बनाओ अदरवाइज तुम ऑनलाइन जी गल कर सकते हो जूम मीटिंग के जरिए गल कर सकते हो और तुम व्हाट्सएप के जरिए टैलीफोन के जरिए जसमीत भाटिया जी के गलबात कर सकते हो कोई कन्फ्यूजन है क्लैरिफिकेशन है जरूर दूर जरूर करो और इस बार क्यूबिक के स्टूडेंट कोई भी जल्दबाजी च फैसला ना लियो बहुत सोच समझ के फैसला लियो और कॉलेजेस नू ईमेल करके रिफंड पॉलिसी भी लाओ और उन्हां तो हर तरह का जो तुहाडे मन च डाउट है उहदा रिटर्न दे विच तुसी रिप्लाई जरूर हासिल करो थैंक यू सो मच जसमीत जी बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जी स्टूडेंट्स के नाल शेयर की है थैंक यू सो मच सर धन्यवाद